अस्सलामुअलैकुम टू ऑल ऑफ़ यू। तो आज का हमारा टॉपिक है पोइम जो कि कैरल सैंडबर्ग ने लिखी है, द फॉग पोइम। इस पोइम में कैरल सैंडबर्ग ने बहुत ही एक अच्छा कॉन्सेप्ट दिया है लाइफ के बारे में और बाय यूजिंग द इमेजरी ऑफ एनिमल। सो सबसे पहले हम कैरल सैंडबर्ग के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, जो कि अमेरिकन पोइट थे, बायोग्राफर भी थे, जर्नलिस्ट, राइटर एंड एडिटर। And he was born on 6 January 1878, Galesburg, Illinois, United States, and he was died on 22nd July 1967, Flat Rock, North Carolina, United States. So let's start the poem by reading its text. The fog comes on little cat feet. It sits looking over harbor and city on silent haunches and then moves on. Firstly, it is a haiku poem और इसमें कोई किसी किस्म की राइम स्कीम नहीं है, ये फ्री वर्स पोइम है। सो हम पहले इसका लिटरल मीनिंग देख लेते हैं। द फॉग कम्स ऑन लिटिल कैट फीट, के जो फॉग है, धुंध है, वो इस तरह आती है कि जैसे एक बिल्ली दबे पाँव आती है। यहाँ पे जो कैट को फॉग के साथ कंपेयर किया गया है और कैट को ही फॉग की तरह बना दिया गया है कि वो इस तरह फॉग आती है जैसे एक बिल्ली होती है। इट्स लुकिंग ओवर हार्बर एंड सिटी, और वो इस तरह बैठती है। हार्बर मीन बंदरगाहों पर, सिटी शहरों पर, और यहाँ पे बैठने से मुराद फॉग, इट्स अ नॉन लिविंग थिंग, सो ये बैठ नहीं सकती। और यहाँ पे कैट के बारे में कहा गया है और फॉग को यहाँ पे एक लिविंग थिंग बना दिया गया है इस लाइन में कि वो अपने इस तरह वहाँ पर कब्जा कर लेती है। वहाँ पर जैसे एक कैट होती है और वो आराम से बैठकर चीज़ों को देखती है, अपने आसपास चीज़ों को देखती है। ऑन साइलेंट हॉन्चेस एंड देन मूव्स ऑन, और वो बहुत साइलेंटली बैठी होती है और फिर वो चली जाती है। मतलब कि हमें यहाँ पे बताया गया है कि उसके आने का भी पता नहीं चलता और उसके जाने का भी पता नहीं चलता। सो यहाँ पे उसको एक लिविंग थिंग। इस पोइम में पोइट ने इमेजरी यूज़ की है, कैट की यूज़ की है, और यहाँ पे जो पोइट है उस कैट ही को क्यों यूज़ किया, वो कोई और एनिमल भी ले सकता था। वो इसलिए कि जो कैट है वो एक ऐसा एनिमल है जो कि बहुत दबे पाँव चलता है और वो बहुत ही जैसे कह सकते हैं कि बहुत ही आराम पसंद एक जानवर है, और इसलिए उसका कैट को यूज़ किया गया है। और यहाँ पे इसका डबल मीनिंग भी ये है कि इंसान जो है, कैट को, फॉग को कैट के साथ कंपेयर किया गया है टू शो दैट इट्स अ लिविंग थिंग, और यहाँ पे ह्यूमन बीइंग की बात है। ही प्रेजेंट्स फॉग एज अ ह्यूमन बीइंग, कैसे एक इंसान जब पैदा होता है और वो कैसे मर जाता है, कि वो आता भी जब है तो पता नहीं चलता और जब जाता है तो पता नहीं चलता। यहाँ पे एंड में इसी चीज़ को बयान किया गया है, इंसान की जो दुनियावी ज़िंदगी है उसके बारे में बताया गया है कैट और फॉग के वर्ड्स को यूज़ करते हुए, कि इंसान जो है वो फॉग आती है और वो इस तरह बिल्ली की तरह होती है और वो ऐसे, और वो आसपास चीज़ों को देखती है और वो हर चीज़ छा जाती है और बहुत ही वो। In this poem, the poet presents fog with the cat who comes silent all over the world, और वो तमाम चीज़ों को ढांप लेती है। It remains in seaports and city, then it goes away. And the poem is written in very few words but has a great message in it. And the poet also presents fog as a human being. And in this image of fog, the poet is depicting a beautiful picture about the arrival of the foggy and the misty environment. यहाँ पे fog को यूज़ करते हुए जो पोइट है वो इसकी थीम्स के बारे में भी डिस्कस करता है, कि मतलब पोइट इन्वायरमेंट को भी अप्रिशिएट करता है, नेचर को भी अप्रिशिएट यहाँ पे कर रहा है। He says that the fog comes
noiselessly like a cat. Soon it separates over the whole area and it covered the harbor and city under its blanket. It seems that some cat is sitting on its hind legs at last like an animal. It moves away along with its dark covering. So ये पोएम एक डबल मीनिंग रखती है और यहाँ पे पोइट जो है मेटाफर का यूज़ कर रहा है. जो फॉग है उसको कैट के साथ कंपेयर किया जा रहा है और पर्सोनिफिकेशन यहाँ पे यूज़ हुई है. इट सिट्स लुकिंग ओवर हार्बर एंड सिटी. इट मीन्स कि जो फॉग है वो बैठ नहीं सकती क्योंकि वो नॉन लिविंग थिंग है और यहाँ पर इसको लिविंग थिंग के तौर पर मैसेज दिया गया है, ह्यूमन बीइंग के तौर पर इसको बताया गया है. सो देयर इज़ अ पर्सोनिफिकेशन इन पोएम and it's a very message giving poem which is written by the Carol Sandburg and it has no rhyme scheme. It is a free verse poem and a haiku poem and I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और ये पोएम क्लियर होगी. So thanks for watching. Allah Hafiz.